अस्सलाम वालेकुम। आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल। आजकल कोल्ड कफ एंड फ्लू का सीज़न है और काफ़ी लोग बीमार हो रहे हैं। सो आई थॉट ऑफ शेयरिंग दिस विद यू गाइस। माय फ्रेंड रिकमेंडेड दिस, तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। बहुत इंस्टेंट रिलीफ मिलता है इसके साथ। फ्लू ईज के साशे आप लेकर आएँ और उनको जो है गर्म पानी में, 1 मग गर्म पानी में इनको डिज़ोल्व करके इसको स्लो स्लो पिएँ। इसको, इसकी जो स्टीम है उसे इनहेल भी करें और साथ साथ इसको पिएँ। इससे आपको इंस्टेंट रिलीफ मिलेगा एंड बिलीव मी आप बहुत अच्छा फ़ील करेंगे। धूप भी ज़रूरी है, अपने आप को गर्म रखें और इस सीज़न अपना बहुत ख़्याल रखें। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।